कैसे हैं सभी लोग। उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे। सुमित टेलीकॉम बलेविड़ा की तरफ से आपको लेके आए हैं मोबाइल रिपेयर की सेवाओं पे भारी छूट। हाँ जी, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। अगर आपके मोबाइल की डिस्प्ले ख़राब हो चुकी है, फोल्डर ख़राब हो चुका है, डिस्प्ले टूट चुकी है, डिस्प्ले काम नहीं कर रही है, मोबाइल की बैटरी की प्रॉब्लम है, चार्जिंग की प्रॉब्लम है, सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम है, या मोबाइल प्रॉपर काम नहीं कर रहा, तो सुमित टेलीकॉम बलेविड़ा पे एक बार विजिट कीजिए। आपको 500 से 600 रुपये का डिस्काउंट दिया जाएगा मोबाइल की डिस्प्ले चेंज करने पर। तो फटाफट सुमित टेलीकॉम बलेविड़ा पे विजिट कीजिए अगर आपके मोबाइल में कोई दिक्कत आ रही है। और सुमित टेलीकॉम 123 के इंस्टाग्राम और यूट्यूब अकाउंट को फॉलो करना ना भूले। फटाफट सुमित टेलीकॉम बलेविड़ा पे विजिट कीजिए, ऑफर चल रहा है। धन्यवाद।